अरे यार, इस लड़के ने ये क्या ही बना डाला। दरअसल दोस्तों, ये लड़का बहुत ही बड़ा कलाकार होता है जो दुनिया की कोई भी चीज से कुछ भी बना लेता है। लेकिन एक दिन ये लड़का बाहर घूमने जा रहा था, तभी इसको वहाँ एक रसियन लड़की पसंद आ जाती है, तो ये उसको प्रपोज कर देता है। लेकिन वह लड़की इससे कहती है, मैं तुम्हारा प्रपोज जब एक्सेप्ट करूंगी जब तुम मुझे कुछ ऐसी चीज बनाकर दोगे जो दुनिया में किसी और के पास नहीं हो। तभी ये लड़का बोलता है, चलो ठीक है, मैं बना तो दूंगा, लेकिन तुम्हें मुझे वह भी देना होगा। तभी लड़की बोलती है, हाँ, मैं तुम्हारे साथ कोने में कुचुक कुचुक भी करूंगी। तभी यह लड़का यह सुनकर ऐसी चीज को बनाने लगता है। लेकिन आगे क्या बना, उसको देखने से पहले एक पिता ही होता है जो पूरे दिन धूप में कड़ी मेहनत करता है सिर्फ आपके सपने पूरे करने के लिए। तो आज देखते हैं ऐसे पिता के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करता है, साथ ये वाला इमोजी अपने प्यारे पिता के लिए कमेंट करता है। और देखो लास्ट में तो इसने कितना बेहतरीन ब्रेसलेट बनाकर तैयार कर दिया जिससे वह लड़की बहुत ज्यादा इंप्रेस हो जाती है।